Hello everyone, myself Jalaj Nagpal and I welcome you all to EduTalk. So as we all know, the much awaited notification of APFC exam and EO-AO exam is out now. So in this particular video, we are going to talk regarding one specific subject which comes in very high quantity in both these examinations. The subject name is Computer Application. So let me tell you the overall context first. In last few days, like if I'm not wrong, we have got n numbers of queries on our discussion forum, on our support tickets and on different mail IDs. Sir, I am from this background. How should I prepare this particular subject? Sir, I am from commerce background. I have never studied computer applications. How should I prepare this particular subject? So there are n numbers of queries related to computer application. And in this particular video, we are going to discuss each and everything regarding computer application, starting from what are the different types of PYQs, what is the level, and what are the different sources via which you can score good in this particular subject. So before moving ahead, let me tell you regarding this particular guidebook which we have released for all our students of EduTalk. See, what happens is when we start our preparation, jab bhi hum start karte hain hamari preparation ko, so we have n numbers of doubt in our mind ki is paper mein kya component padhne hai, इस पेपर के जो कॉम्पोनेंट है उनका सिलेबस क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्या है, व्हाट इज द सैलरी स्ट्रक्चर, एवरीथिंग. सो दिस पर्टिकुलर गाइड बुक विच इज हार्डली ऑफ 38 to 40 pages रादर, यू विल बी एबल टू फाइंड ईच एंड एवरीथिंग स्टार्टेड फ्रॉम डिकोडेड सिलेबस. यू विल बी ऑल्सो सीइंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, व्हाट आर द सोर्सेज, व्हाट इज द राइट स्ट्रेटेजी. ईच एंड एवरीथिंग हैज बीन कंपाइल्ड इन दिस वन ब्यूटिफुल बुक. It's very good looking as well. And my favorite part is the salary page, which is given on page number, if I'm not wrong, 21. That will definitely kick you up to prepare for APFC and EO-AO examination. So if you want to download this guidebook, the link is given in the description box. Agar main aapki jagah hota to sabse pehla kaam yehi karta ki guidebook ko download karta, because that is really very, very important. Iska printout aapki study desk pe hona chahiye. So without wasting much of the time, now let's start with this particular session. Okay, yeah, sorry. So when we are starting with the computer application, first we have to understand the relevance of this particular subject. Kya hame ise padhna bhi chahiye ya fir hame ise ignore karte. So sabse pehle hum judge karenge us particular relevance ko through previous year questions. See, when we talk regarding APFC examination, the past year data which we have is from year 2012 and 2015. So in 2012, there were 6 questions, and in the year 2015, there were 9 questions. So again, the trend is increasing. In this exam, whenever it is scheduled, I can guarantee you that there will be more number of questions from computer applications, because the need of computer has increased in the organizations. Okay. So you can also see that in the year, if exam is conducted in 2023 itself, there will be minimum, I would say, 6 to 7 questions, or there can be 8 to 9 questions as well. So this particular component is important for APFC examination. Ye component aapko prepare karna hoga. Ab wo kaise karna hoga, I will tell you later. But right now, these questions are also low hanging fruits. Low hanging fruits ka matlab hai ki ye questions mein aapko thoda minimum effort dalna hoga aur aapko maximum result milega. Aap agar ek science background se hai ya aap banking aspirant bhi hai, तो आपने कंप्यूटर अवेयरनेस कहीं ना कहीं पढ़ी होगी. सो अगर आप वो वाली नॉलेज लेके भी एग्जाम में जाओगे तो आप 50% ऑफ द क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, अगर आप बिना पढ़े भी जाते हो तो. बट अगर आपके पास नॉलेज बेस जीरो है, मतलब आपने कभी कुछ कंप्यूटर का पढ़ा ही नहीं है, तो नहीं कर पाओगे. सो आपको अभी क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ थोड़े कम एफर्ट्स डाल लें. वाई आई एम सेइंग लेस एफर्ट्स, बिकॉज थोड़े से एफर्ट्स में ही आपको सारे के सारे क्वेश्चंस करेक्ट मिल सकते हैं. सो दैट्स व्हाई दीज पर्टिकुलर क्वेश्चंस आर आल्सो कॉल्ड एज लो हैंगिंग फ्रूट्स. कम है मेहनत, ज्यादा रिजल्ट, एज सिंपल एज दैट. सो फॉर एपीएससी, इफ वी सी डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, लाइक आई हैव कंपाइल्ड द क्वेश्चंस फ्रॉम 2012 एंड 2015 पेपर, यू कैन सी दे हैव जस्ट आस्क यू द फुल फॉर्म ऑफ द फर्स्ट अल्फाबेट फ्रॉम लैन, वैन एंड मैन. दीज आर डिफरेंट नेटवर्क टोपोलॉजीज, वेरी इजी टू अंडरस्टैंड एंड वेरी इजी टू मार्क योर आंसर. Local area network, wide area network, so on and so forth. Okay, the word FTP, again a very simple full form which they have asked in their particular examination. And if I'm not wrong, this particular question was asked in the year 2012. E-waste, generally when we refer to e-waste, it's a very easy component. If you could have even
solved some MCQs based on different I would say modern technologies, then this particular question was also very, very easy. Again, what is the full form of RAM? That is a very important component of your computer memory, RAM. Also, and there is another very important component, which is ROM. So again, very easy questions. If you know the answer, then you can hardly mark the answer of this particular question under less than 3 seconds. Yes, you heard me right. Aap is particular question ka answer 3 seconds se kam mein bhi mark kar sakte hai. Provided that aapko answer aata. Agar nahi aata hai, to aap 3 ghante mein bhi answer nahi kar payenge. But agar aata hai, to in particular questions mein aap less than 3 seconds mein bhi apna answer lock kar sakte hai. अब अगर आप डिफरेंट दूसरे कॉम्पोनेंट्स देखेंगे एपीएससी ईओए के क्वेश्चंस में, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, बट ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो टाइम सेविंग करेंगे आपका. इन क्वेश्चंस में आपको टाइम सेव करना है और जो हार्ड क्वेश्चंस है उसमें अपना टाइम इन्वेस्ट करना है. सेम ये 2015 के क्वेश्चंस है कुछ. अगर आप देखोगे अगेन यहाँ पे फुल फॉर्म पूछा गया है, तो जो बेसिक फुल फॉर्म्स होते हैं जैसे एफटीपी, रोम, रैम, वो तो अपने को करने ही करने हैं. यहाँ पे अगर आप एक और चीज देखोगे, कंप्यूटर which one of the following software application would be the most appropriate for performing numerical and statistics calculation. We all know that MS Excel ki jo data sheets hoti hai, uske upar aap aaram se apna answer mark kar sakte the, which is your spreadsheet. So bahut hi easy level ke questions aate hai. All you need to do is just thoda basic knowledge chahiye hoga, aur us basic knowledge se aapko maximum results mil sakte. So now coming to EOU. So first I would like to give one disclaimer. एक मैं disclaimer दे दूं कि अगर आप APSC के लिए पढ़ रहे हैं, EOU के लिए पढ़ रहे हैं या दोनों के लिए पढ़ रहे हैं, पढ़ना एक ही component है, that is computer application. अगर आप ऐसे मत पढ़िएगा कि मैं APSC के लिए कुछ अलग पढ़ना है, EOU के लिए अलग पढ़ना है. आपको सिर्फ एक ही proper structure को follow करना है, और उस particular structure को जब आप follow करोगे तो आपके दोनों exams follow हो जाएंगे, दोनों exams की requirement follow complete हो जाएगी. रहता Now in EOU exam, if we see in the year 2017, there were 5 questions, and the year 2021, the number of questions have just 2x, matlab double ho gaye number of questions. So in this particular exam also, I am expecting that they will ask 8 to 10 questions from computer applications. Again, these are low hanging fruits. Low hanging fruits, again, maine wahi bola hai ki aapko sirf basic knowledge banani hai, aapko isme mastery nahi karni. आपको इसमें ऐसा नहीं कि आप कोडिंग करने लग जाओ, दैट इज नॉट नीडेड. आप पहले एग्जाम की डिमांड को समझो, तभी जाके आप उसमें एक्सेल कर पाओगे. सो द फर्स्ट थिंग इज कि यहाँ पे लो हैंगिंग फ्रूट्स है. अगेन बेसिक क्वेश्चंस ही आएंगे, ज्यादा कुछ मतलब बोलते ना तूफान लेवल के क्वेश्चंस भी आने वाले. बेसिक अपने को करना है. अब बेसिक को अपने इतने अच्छे से करना है कि अपन आराम से जो बेसिक क्वेश्चन है उसको अच्छे से सॉल्व कर पाए. ऐसा नहीं कि अपन तुक्का लगा के सॉल्व करें, तो दैट विल बी अ ग्रेट मिस्टेक. ओके, now when we see the previous year questions of EOAO exam from 2017 and 2021, CD-ROM, again computer ki jo memory hoti hai usko to bahut importantly aapko padhna hi padhna hai. What are different types of memory, primary memory, secondary memory, so on and so forth. Bahut hi basic concept hai. Agar aap hardly 1 ghante mein bhi karna chahoge computer ka wo wala chapter memory ke related kar sakte ho. Again WAP stands for ek bahut hi important wireless technology ke liye use hota hai protocol. तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है. अगर आपको उसका आंसर पता है तो यू कैन इजीली मार्क योर आंसर इन लेस देन 3 सेकंड्स माय फ्रेंड. अब ब्लूटूथ के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया गया है. अगर आप इस क्वेश्चन के ऑप्शंस भी देखोगे तो पहला ऑप्शन क्या बोलता है, सेंडिंग ऑफ फाइल्स विद इन द रेंज ऑफ 10 किलोमीटर. अब अपने को भी पता है कि ब्लूटूथ 10 किलोमीटर तक नहीं चल सकता, सो दैट्स व्हाई ऑप्शन ए विल ऑटोमेटिकली गेट रिमूव्ड. और अगर आप इसको खुद सॉल्व करोगे तो आपको पता चलेगा that your answer is C, कि Bluetooth shorter distances को ही cater करता है. In the same manner, अगर आप 2021 के question भी देखोगे, तो यहाँ पे आपसे 1 GB में कितनी MB होती वो पूछा गया है. बहुत ही जर्नल क्वेश्चन है, अपने को सबको मतलब अपन बहुत जर्नली इसको यूज करते हैं. 1 GB में इतनी मेमोरी है, 1 MB में इतनी मेमोरी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ. सो बहुत ही ईजी लेवल के क्वेश्चन है, सिर्फ और सिर्फ आपको थोड़ी मेहनत करनी. अब वो मेहनत कहाँ से करनी मैं वो बताता हूँ. सी बेसिकली वेन वी टॉक रिगार्डिंग कंप्यूटर, तो कंप्यूटर एक बहुत ही वाइड सब्जेक्ट है. हाँ, क्योंकि कंप्यूटर में आपको देखोगे कंप्यूटर साइंस भी आ जाती है, डिकोडिंग, एनकोडिंग, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, HTML प्रोग्रामिंग आ जाती है. बट अपने को उस लेवल पे नहीं जाना. अपने को मैंने बोला है कि आपको बेसिक लेवल का ही पढ़ना है. बेसिक लेवल आप चाहो तो यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया बुक है अरिहंत पब्लिकेशंस की, कंप्यूटर अवेयरनेस. इसमें चैप्टर वाइज इन लोगों ने डिटेल्ड MCQs भी दे रखे हैं,
उसको आप जितना जल्दी सॉल्व करोगे, जितना जल्दी उसको रिवाइज करोगे, उतना आपके लिए बेटर रहेगा। सो दिस इज माय फर्स्ट प्रेफरेंस कि अगर आप इस बुक को डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ के वाया या फिर इसकी हार्ड कॉपी परचेज कर सकते हो, सो इट्स अ मस्ट डू थिंग। सेकेंड, अगर आपके पास ये नहीं मिलती, देन यू कैन गो टूवर्ड्स ल्यूसेंट बुक, अगेन अ वेरी बेसिक बुक, बट इसके अंदर थोड़े एमसीक्यूज कम है, ठीक है। तो बट इसलिए मैं कंप्यूटर के लिए आपको अरिहंत प्रिस्क्राइब करता हूँ, बट स्टिल अगर अरिहंत नहीं मिलती है देन यू कैन मूव टूवर्ड्स ल्यूसेंट। अनदर वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स इज ऑल आर यूट्यूब, जिसपे अभी आप वीडियो देख रहे हो हमारी, दैट इज ऑल्सो यूट्यूब। सो ऑन यूट्यूब यू विल फाइंड एन नंबर ऑफ आई वुड से मैराथॉन्स। फॉर एग्जाम्पल वी हैव कंडक्टेड कंप्यूटर मैराथन फॉर अ नबार्ड ग्रेड एग्जाम, सो यू जस्ट हैव टू टाइप ऑन द सर्च बार दैट कंप्यूटर अवेयरनेस मैराथन, एन नंबर ऑफ लेक्चर आपके सामने आ जाएंगे, आप उसको देखो एंड दैट विल बी गुड टू यू, ओके। बट वो तब देखना जब आपके बेसिक्स क्लियर हो जाए, ऐसा नहीं कि बस आप चलते जा रहे हो। तो बेसिक्स के लिए आप इन दोनों बुक्स का रेफरेंस ले सकते हो। स्टडी कंप्यूटर का एक पूरा एक फ्लो वाला चैप्टर है, पहले आप कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर क्या होता है वो पढ़ोगे, देन उसकी मेमोरी क्या होती है, देन उस पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एप्लीकेशंस कौन सी होती है, तो उस पर्टिकुलर प्रोसेस को फॉलो करना और इट विल बी वेरी इजी। लाइक इस पर्टिकुलर कंपोनेंट को आप 7 दिन में भी कंप्लीट कर सकते हो, प्रोवाइडेड दैट कि आप अच्छे से पढ़ो। ऐसा नहीं कि आपके एक हाथ में व्हाट्सएप है और एक हाथ में बुक है, दैट इज नॉट गोइंग टू हैपन। थोड़ा सा डेडिकेटेड एफर्ट्स कर लो 7 दिन के लिए एंड दिस पर्टिकुलर कॉम्पोनेंट इज ऑल्सो डन, और फिर जहाँ टाइम बचे वो टफ कॉम्पोनेंट्स पे लगाओ, जैसे हिस्ट्री हो गई, डिफरेंट ट्रेडिशनल यूपीएससी सब्जेक्ट्स जो है, वहां आप इस टाइम को इन्वेस्ट कर सकते हो। सो आई विल एंड दिस पर्टिकुलर लेक्चर विद सम प्रो टिप। सी, डोंट ट्राई टू अचीव मास्टरी लेवल, अगेन आई एम सेइंग आपको सिर्फ बेसिक पढ़ना है, बेसिक अच्छे से पढ़ना है, बेसिक अपने जो है उसको बहुत ही अच्छे से क्लियर कर लो, इतना अच्छे से क्लियर कर लो कि आपसे अच्छा कोई ना कर पाए। अगर आप उस लेवल पे पहुंच जाओगे देन दिस पर्टिकुलर कंपोनेंट इज डन। मास्टरी लेवल पे नहीं जाना, आपको कोई भी इसमें सर्टिफिकेट नहीं लेना, आपको कोई भी इसमें डिप्लोमा नहीं करना, सिर्फ पर्टिकुलर बुक पढ़नी है जो मैंने बताई है, या फिर आप यूट्यूब से भी पढ़ सकते हो एंड इट विल बी डन, सिंपली डन। थोड़े से एफर्ट्स मैक्सिमम रिजल्ट्स, इसको सीसॉ स्ट्रैटेजी भी बोलते हैं। सीसॉ स्ट्रैटेजी क्या बोलता है कि जैसे सीसॉ एक अपना गेम होता है, उसमें अगर आप सबसे कम एफर्ट्स डालो और मैक्सिमम रिजल्ट्स लेके आओ, तो दिस इज व्हाट सीसॉ स्ट्रैटेजी मींस। वो आपको यहाँ फॉलो करनी होगी कंप्यूटर में, एफर्ट थोड़े कम रखने बट हो जाए। अप्लाई रिवर्स इंजीनियरिंग, सॉल्व एज मेनी क्वेश्चंस एज पॉसिबल। सी, अगर आपको एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हो, अगर आप एक बैंकिंग एस्पिरेंट हो जिसने कंप्यूटर पहले पढ़ा हुआ है, तो मैं उनको यही बोलूंगा कि आपको वापस से बेसिक जाने पे जरूरत नहीं है। आप एक कंसेप्ट होता है रिवर्स इंजीनियरिंग, उसको फॉलो करो। आप एक कोई टेस्ट सीरीज खरीद लो जिसपे डिफरेंट टाइप्स ऑफ एमसीक्यूज मिले, मतलब 500 से 600 एमसीक्यूज मिल जाए कंप्यूटर पे, उसके थ्रू आप रिवाइज करो। आपने क्वेश्चन देखा होगा कि यार इस अब रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी मुझे पता है, तो मेरे को उसका बेसिक पार्ट तो पता है, अब उसको मेरे को क्वेश्चन से सॉल्व करना है, तो आप क्वेश्चन से सॉल्व करते जाओ और उन्हीं क्वेश्चन को फिर से रिवाइज कर लो। सो ये होता है रिवर्स इंजीनियरिंग, जिससे आप बुक से एमसीक्यूज के बदले आप एमसीक्यूज से बुक पे जाते हो, तो दैट इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट। बट ये उनके लिए ही ट्रू है जिनके बेसिक्स क्लियर है। अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है देन आपको बुक से एमसीक्यूज पे जाना होगा, दैट इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट। थर्ड, मैंने यहाँ पे यही लिखा है दैट हैव कस्टमाइज स्ट्रैटेजी। अगर आपका बेसिक क्लियर नहीं है, अगर आपने कंप्यूटर आज तक पढ़ा ही नहीं है, या फिर आपने स्कूल में कंप्यूटर पढ़ा है और उसके बाद आपका कंप्यूटर में कोई टच नहीं है, देन आपको बेसिक्स करने होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल जो कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स होते हैं, उनका कॉमर्स कंप्यूटर से इतना टच नहीं रहता है, सो उनके लिए मैं यही कहूंगा कि आप पहले बुक से बेसिक रिवाइज करो फिर एमसीक्यूज पे जाओ। बट अगर आप एक साइंस बैकग्राउंड या बैंकिंग एस्पिरेंट या फिर आपके कोई भी कंप्यूटर में हिस्ट्री रही हो, देन आई विल से रिवर्स इंजीनियरिंग इज द बेस्ट टेक्निक फॉर यू। एंड माय फ्रेंड्स, दिस पर्टिकुलर कंपोनेंट एज आई हैव टोल्ड यू 7 डेज में भी अच्छे से हो सकता है। और अगर आप मेरे से पूछो कि मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं एक टेस्ट सीरीज खरीद लेता और उस पे डेफिनेटली आई वुड हैव सॉल्व 1000 MCQs आप कंप्यूटर पे सॉल्व करो और ये कंपोनेंट आपका डन है, दैट इज एश्योर्ड फ्रॉम माय साइड। ओके, सो दिस इज व्हाट आई हैव प्रेजेंटेड फॉर यू इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर। सो द ओवरऑल समरी रिमेन्स द सेम कि आपको कंप्यूटर के लिए कम एफर्ट्स करने, मैक्सिमम रिजल्ट्स लाने, उसके लिए आपको थोड़े से ज्यादा एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने, एज सिंपल एज दैट। Now, all the best and wish you good health. Okay, bye-bye.